morning students, yesterday we studied present continuous tense and the forms of present continuous tense, and yesterday I have given you some verb forms V1, V2, V3. I have told you that these verb forms will be used in the continuing tense. Now next tense is present perfect tense. I am repeating, present perfect tense. Now present perfect tense होता क्या है और ये कब use होता है? Present perfect tense use होता है जब कोई काम past में शुरू हुआ है और अभी खत्म हुआ है. हमने अभी शुरू नहीं किया, हमने कल शुरू नहीं किया था, हमने past में शुरू किया और अभी खत्म हुआ है और वो खत्म हो गया है, चल नहीं रहा है. It is not continuous. वो नहीं करता. जैसे मैं आपको बताऊं, प्रेजेंट इंडेफिनिट जो हमने पढ़ा था, प्रेजेंट इंडेफिनिट में लास्ट में आता है ता, वो करता है. इट इज अ हैबिट, इट इज अ शेड्यूल. प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस मतलब वो कर रहा है. अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस मतलब उसने कर लिया है. तो आई एम टेलिंग यू अगेन, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस तभी यूज होगा जब लास्ट में आया है कर लिया है, कर लिया है, हो चुका है, खा लिया है. ये सारे वर्ड्स जब लास्ट में आते हैं तब यूज होता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. अगेन आई एम रिपीटिंग, द एक्शन व्हिच वाज स्टार्टेड इन द पास्ट एंड कंटिन्यूड टिल द प्रेजेंट, दैट इज प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. टिल मतलब अब तक हुआ है, दैट इज प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. Now, what is the formula of present perfect tense? Formula is subject plus has or have plus V3. Yesterday I told you the verb form, V3 form will be used in the present perfect tense. That is why I make you learn the verb forms. I hope aapne verb forms memorize kiye honge. Because wo sare verb forms mein V3 form hum abhi use karenge. Now, again I am repeating, subject plus has or have plus V3 plus object. Now the conclusion is, जो mostly सब बच्चों को होता है, has कब लगता है और have कब लगता है? See, singular subject हो तो उसके साथ लगेगा has. एक, चाहे वो लड़का, लड़की, he, she, animal, कुछ भी हो, एक अगर है, singular अगर है, उसके साथ लगेगा has. Has के बाद V3. Now plural अगर है, प्लूरल के बाद एक से ज्यादा, दो, दो, तीन, चार, पांच, छह, जितने भी हैं, उनके साथ लगेगा है. नाउ IUV, आई टोल्ड यू IUV, इनके रूल सिंगुलर से अलग चलते हैं. IUV के साथ लगता है, IUV के साथ लगता है. नाउ अगेन सिंगुलर अ बॉय, गर्ल, वैसे ही ही, शी सिंगुलर है, इनके साथ लगेगा हैज. तो अगेन आई एम रिकॉलिंग द थिंग, सिंगुलर के साथ लगेगा हैज, प्लूरल के साथ लगेगा है. IUV इनके साथ लगता है हैव, ही शी इनके साथ लगता है हैज. और पॉइंट टू रिमेंबर, जब भी किसी भी सेंटेंस में हैज या हैव लग रहा है उसके बाद V3 ही लगेगा, न V1 न V2. Has और have लगेगा, उसके बाद V3 ही लगेगा. Again I am recalling, IUV इनके साथ लगता है have, he, she इनके साथ लगता है has. Again singular के साथ लगेगा has, plural के साथ लगेगा have. This should be remembered because in the NDA exam when the sentences will come to spot the error, these rules must be clear in your mind so that you can spot the error in a moment. Now we will continue. We have done this. This is a formula of present perfect tense. Now we make some sentence on present perfect tense based on this formula. Now subject, agar main bolu he, he ke saath kya lagega? Has. He has eaten. Now why eaten? Eat V1. V2, V3 form eaten. He has eaten his food. उसने अपना खाना खा लिया है. See, लिया है आया last में. उसने अपना खाना खा लिया है. Now one more.
उसने पानी या उसने दूध पी लिया है। तो जब भी लास्ट में लिया है आ रहा है तब ये आएगा V3 form and तब आएगा has plus have 3. Now we'll come to the positive or affirmative sentence. जैसे हमने ये base sentence किए वही affirmative sentence जो positive होते हैं जिसमें not नहीं होता. See subject helping verb V3 and object. अगर he है he के साथ has. He has done his work. She है she के साथ has. She has done her work. अब यहां his है तो यहां आएगा her work. Now boy, boy has done his work. लड़के ने अपना काम कर लिया है. Now girl has done her work. See, वही फॉर्मूला चल रहा है. अब अगर I, you, we है, I, you, we के साथ हमने लिखा है, I है तो है, you है तो है, we है तो है, they है तो है, इन तीनों के साथ I, you, we है, done my work, you have done your work, we have done our work. They have done their work. That means जो भी subject हो उसके according ही हम helping verb लगाएंगे. Singular के साथ has, plural के साथ have, I, you, we के साथ have, they के साथ have, he or she के साथ has. Now we come to affirmative के बाद अब आएगा नेगेटिव. विल सक्सीड फर्दर हाउ टू मेक नेगेटिव सेंटेंसेस इन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. नाउ पे अटेंशन ऑन द बोर्ड. नेगेटिव सेंटेंसेस ऑन द बोर्ड. जैसे हम अभी तक हैज और हैव हेल्पिंग वर्ब लगा रहे थे. मैंने आपको कल भी बताया, मैंने परसों भी बताया, हेल्पिंग वर्ब के बाद ही नॉट लगता है. जैसे डू नॉट, डज नॉट, do or does helping verb है तो इनके बाद ही not लगेगा. अब जैसे कल हमने present continuous tense किया था, is not, am not, are not. जब भी confusion हो not लगाना है तो not helping verb के बाद. Subject plus helping verb plus not. This is the sequence. This is the sentence construction. Now come on. Has plus not plus V3. Have plus not V3. That means I have told you हमेशा has और have के साथ V3 लगता है. तो has के बाद अगर not भी आ रहा है तो भी V3 लगेगा. Now see, मैंने आपको बताया singular के साथ has, plural के साथ have. Same rule will be followed. See, gone to work. I have not gone to work. मैं काम पर नहीं गई हूँ. That means मैं अभी नहीं गई हूँ. Have के बाद not. Gone क्यों आया? Go V1, went V2, gone V3. Now, she has not done her homework. उसने अपना होमवर्क नहीं किया है. She के साथ has के बाद not. One more. Now we have not spoken lie. Spoken क्यों आया? Speak V1, spoke V2, spoken V3. हमने झूठ नहीं बोला है. जब भी लास्ट में है आ रहा है तभी प्रेजेंट परफेक्ट लगता है. ना सी, दे हैव नॉट क्लीन द हाउस. अब क्लीन वी वन, क्लीन ईडी लगने के बाद क्लीन वी टू, क्लीन वी थ्री. अगेन, तो दे हैव नॉट क्लीन द हाउस. उन्होंने अपना घर
V1, flew V2, flown V3. Boy has not flown the kite. So this is negative sentence in present perfect tense. Again, I am recalling for the thing. Present perfect tense formula is subject plus has or have plus V3 plus object. Has come or have come. Singular ke saath has, plural ke saath have. I, you, we. Inke saath lagta hai have. He, she. Inke saath lagta hai has. Singular ke saath lagta hai has. Plural ke saath lagta hai have. Now see this. This is the formula. Now, affirmative. He has done his work. She has done her work. अगर हम इसी को negative में बोलेंगे, यहीं पे. He has not done his work. She has not done her work. तो affirmative to negative बनाते समय, the basic thing, affirmative में जो आपने helping verb use किया है, negative बनाते समय, उस helping verb के बाद not लग जाएगा. It's that simple. Now, इसके बाद हम करेंगे interrogative sentences in present perfect tense. So, students, we have studied affirmative sentences and negative sentences in present perfect tense. Now, I'm going to start interrogative sentences in present perfect tense. Same rule will go with the helping verb. Jis subject ke saath, hum jo helping verb lagate the, wo subject ke saath hi same helping verb lagke hi interrogative sentence banega. But the sequence of verb, the location of word will be changed because this is question. मैंने आपको पहले भी बताया है, जब भी कोई question बनता है, question की starting और end में जो होता है, वही question की निशानी रहती है. Question के starting में helping verb चाहिए या WH word चाहिए. Question दो तरीके से अभी हमने discuss किए थे, that is verbal question and WH question. Verbal question start होते हैं helping verb से. WH question start होते हैं WH word से. जिस भी tense में question पूछा जाता है, उसी tense का helping verb question बनाने में काम आता है. अगर simple present tense है, तो do or does. अगर present continuous tense है, is, am, are. तो अगर present perfect tense है, तो कौन सा word आएगा बोलो? Word आएगा, helping verb आएगा, have या has. Because यही दो helping verbs हमने present perfect tense में use किया है. अब अगर यहाँ subject I, अगर subject I है, तो helping verb क्या होगा I के साथ? Have. तो I अगर subject है, तो starting में आएगा have. Have I worked? क्या मैंने काम किया है? मैंने आपको पहले भी बताया, present perfect tense में last में कर लिया है, हो चुका है आता है. तो क्या मैंने काम किया है? अब I है तो V. यहाँ have से question start हो रहा है और end हो रहा है question mark से. Now अगर you है, you के साथ क्या आता है? जल्दी से recall करो. You के साथ helping verb लगता है have. Have you worked? क्या तुमने काम किया है? Now अगर V है, again V के साथ कौन सा helping verb लगता है? Have. I, you, we. इन तीनों के साथ लगता है have. Same. Have we worked? क्या हमने काम किया है? क्या हमने काम कर लिया है? तो I, you, he के साथ have लगता है. जो have हम affirmative sentence में subject के बाद लगा रहे थे, वही have questions में, जिसको हम बोलते हैं interrogative sentence, यहाँ पर वही have हम लगा रहे हैं subject से पहले, that means starting में. V3 form वैसा ही रहेगा. अब अगर he है, has he worked? क्या उसने काम कर लिया है? Has she worked? Again, female है तो she, male है तो he. Has she worked? अब अगर I, you, we या he, she नहीं है, अगर my brother, has my brother, अब has क्यों आया? Because singular के साथ लगता है has. My brother, एक person, singular, singular के साथ लगेगा has. Has my brother come back? क्या मेरा भाई वापस आ गया है? अभी come क्यों है? Remember the V3 form? V1 come, V2 came, V3 come. Again, तो come आया. Has my brother come back? Question mark. Now, has my mother? Again, singular, एक इंसान, एक person. Has my mother come back? क्या मेरी mom वापस आ गई है?
अगेन हैव दे प्लूरल, दे के साथ क्या आएगा है, प्लूरल के साथ है. Have they come back? क्या वो लोग वापस आ गए हैं? So this is the sequence of making questions or interrogative sentences in present perfect tense. यहाँ तक क्लियर हुआ? इसके बाद हम नई चीज सीखने जा रहे हैं कि present perfect tense में जो normal words use होते हैं in making sentence to make the meaning clear. जैसे मैंने आपको बताया है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लास्ट में आता है काम कर लिया है, हो चुका है, बट टू मेक इट मोर क्लियर कब हुआ है, अभी हुआ है, अभी तक नहीं हुआ है, अभी अभी हुआ है, इन चीजों को क्लियर करने के लिए वी यूज वर्ड्स लाइक ऑलरेडी, जस्ट, येट. अगेन ऑलरेडी, जस्ट, येट. ऑलरेडी मतलब अर्लियर, पहले से. ऑलरेडी मतलब अर्लियर, पहले से हो चुका है, कर चुका हूं पहले से ही, अर्लियर. नाउ जस्ट मतलब अभी अभी, रिसेंटली, अभी, नाउ एट दिस मोमेंट. जस्ट, येट मतलब अभी तक. अगेन आई एम राइटिंग दिस इन हिंदी. येट का मीनिंग होता है अभी तक, जस्ट का मतलब होता है अभी अभी, ऑलरेडी मतलब पहले से. Remember the Hindi words, Hindi meaning of the words. Already मतलब पहले से, just मतलब अभी अभी, yet मतलब अभी तक. अब already और yet, इनमें एक जरूरी चीज याद रखने वाली बात है. Already लगता है positive sentence में और yet लगता है negative sentence में. Answer देते समय कैसे? अब see the simple thing. I have already done my work. Have हमारा आया present perfect में. याद रखने वाली बात ये है कि already have के बाद I have already done my work. मैंने अपना काम पहले से कर लिया है या मैं अपना काम पहले से कर चुका हूं. Okay, हूं या है आ रहा है last में. I have already done my work. मैं पहले से काम कर चुका हूं. I have already met her. मैं उससे पहले से मिल चुकी हूं. मैं उससे पहले से जानती हूं. तो I have already known her. मैं उसको पहले से जानती हूं. I have already eaten my lunch. मैं अपना खाना पहले से खा चुकी हूं. मैंने अभी अभी नहीं खाया, मैं पहले से ही वो काम कर चुकी हूं. उसके लिए वर्ड यूज हो रहा है ऑलरेडी. नाउ I have just finished my task. क्या मैंने पहले से किया है? नहीं, मैंने अभी अभी किया है. तो अभी अभी बताने के लिए जस्ट. नाउ अगेन आई एम टेलिंग यू ऑलरेडी, जस्ट, येट, ये सिर्फ सेंटेंस के मीनिंग को मोर क्लियर करते हैं, ज्यादा क्लियर करते हैं, ताकि हमें टाइम समझ में आए कि वो कब हुआ है. नाउ आई हैव जस्ट रिटर्न फ्रॉम दिल्ली. मैं अभी अभी दिल्ली से वापस आई हूं. मैं पहले से नहीं आई हूं, मैं बाद में नहीं आई हूं, मैं अभी अभी आई हूं. This moment, अभी. I have not met her yet. अब याद रखने वाली बात ये है, जब हम yet use कर रहे हैं, yet हमेशा sentence के last में लगता है. Yet हमेशा sentence के last में लगता है. मैंने आपको पहले ही बताया है, yet negative में लगता है. Already or just positive में, yet हमेशा negative. आपको ये बताना है कि जो चीज अभी तक नहीं हुई है उसके लिए ये. I have not met her yet. मैं अभी तक उससे मिली नहीं हूं. I have not eaten yet. मैंने अभी तक खाना नहीं खाया है. अब इसका पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे क्लियर होगा अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है? सी, चुके हो. अगर आपको इसका आंसर देना है इन तीन फॉर्म्स में, आप कैसे दे सकते हो? I have already eaten, मैं पहले से खा चुकी हूं. अगर आपने बोलना है अभी अभी खाया है, I have just eaten, मैंने अभी अभी खाया है. और अगर आपको बोलना है मैंने अभी तक नहीं खाया है, अगेन I have not eaten yet. Yet हमेशा लास्ट में लगता है.
Now, why I am telling you these things in clarification? Because when in India, the sentence will come to spot the error. You have to spot the error in this. Ki present perfect tense mein, jab bhi yet lag raha hai. I am repeating, just pay attention to this rule. Whenever yet is used in the present perfect tense, yet will be used in the end of the sentence and yet will be used in the negative sentence. What my point? Again, yet hamesha sentence ke aakhri mein lagta hai aur yet hamesha sentence ko negative form mein jab hota hai, tabhi lagta hai. See, I have not eaten yet. Maine abhi tak khana nahi khaya hai. I have not met her yet. Main abhi tak usse nahi mili hoon. See, one more sentence. I have not gone to America yet. Main abhi tak America nahi gayi hoon. Jab bhi abhi tak aur nahi use hoga, tab yet hoga use aur yet hamesha ending use hoga. So students, just now we have done the usage of already, just and yet in present perfect tense. Now one more most important thing, use of since and for. Since and for ka usage present perfect tense mein bhi hota hai aur iske baad wala tense present perfect continuous tense mein bhi hota hai. Since and for ka usage sentence mein us kaam ka duration ya kab se start hua hai usko clear karne ke liye hota hai. Now I tell you since or for ka meaning kaise. Since matlab kab se, wo kaam, wo process kab se shuru hua hai, that means starting point. This is starting point of time. Kab se. For matlab kitne samay se, that is time duration. Boys, pay attention on this topic because in NDA exam, sentences in the usage of since and for always comes for spotting the error. So, agar aapko abhi iska usage nahi yaad raha, to spotting the error mein since or for mein zarur confuse hoge. Isliye I am telling you pay attention for since and for. Again I am repeating, since matlab kab se, for matlab kitne time se, kab se nahi kitne time se. Ab to make it more clear, आप यहाँ सिंस कब यूज होता है, मैंने आपको बताया कब से, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ टाइम 9 बजे से, 2 जनवरी से. इट कैन बी टाइम फॉर द गिवन पर्टिकुलर डॉट टाइम. इट कैन बी ईयर, इट कैन बी डे. सो दैट सी 9 o'clock 2nd जनवरी मंडे 1980 December morning. Now I will use these words with since in the sentence. Jaise, I have waited for you since 9 o'clock. Maine 9 baje se tumhara intezar kiya hai. Maine bataya hai ki kab se. See, I have told you kab se. Maine kab se intezar kiya hai tumhara 9 baje se. I have met her since 2nd January. मैं उसे 2 जनवरी से मिली हूँ. अगेन मंडे, आई हैव लिव्ड हियर सिंस मंडे. मैं मंडे से यहाँ रह रही हूँ या मैं मंडे से यहाँ रही हूँ. अब फॉर टाइम ड्यूरेशन 5 मिनट. आई हैव वेटेड फॉर यू फॉर 5 मिनट्स. मैंने 5 मिनट के लिए तुम्हारा इंतजार किया. मैंने ये नहीं बताया कितने बजे से. मैंने आपको क्या बताया? टाइम ड्यूरेशन. फॉर यूज होता है टाइम ड्यूरेशन के लिए. कितने टाइम के लिए, कब से नहीं, कब से शुरुआत हुई वो नहीं. फॉर मींस कितने टाइम के लिए. फॉर कैसे कैसे वर्ड्स में लगता है. फॉर 5 मिनट्स, फॉर 2 आवर्स. आई हैव वेटेड फॉर यू फॉर 2 आवर्स. मैंने 2 घंटे से तुम्हारा इंतजार किया है. मैंने ये नहीं बताया कितने बजे से. मैंने बताया है कितने टाइम के लिए, कितने समय के लिए. 10 मंथ्स.
आई हैव लिव्ड हियर फॉर 10 मंथ्स. मैं 10 महीनों से यहाँ नहीं हूँ. मैंने ये नहीं बताया कब से शुरू हुआ. तो जब भी ये फ्रेजेस आते हैं, जब स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एक्शन बताया जाता है, तब यूज होता है सिंस. जब टाइम ड्यूरेशन बताया जाता है, तब यूज होता है फॉर. फॉर 5 मिनट्स, फॉर 2 आवर्स, फॉर 10 मंथ्स, फॉर 12 इयर्स, फॉर 6 डेज, फॉर अ लॉन्ग टाइम. आई हैव वेटेड फॉर यू फॉर अ लॉन्ग टाइम. आई हैव वर्कड हियर फॉर अ लॉन्ग टाइम. मैं पिछले बहुत समय से यहाँ काम कर रही हूँ. नाउ फॉरएवर, फॉरएवर हमेशा के लिए. मैंने ये नहीं बताया कब से, बट आगे के लिए हमेशा के लिए. दे लिव्ड हैप्पीली फॉरएवर. दे वर यूनाइटेड फॉरएवर, हमेशा के लिए. कब से नहीं, कितने टाइम के लिए, तो यूज होगा फॉर. नाउ अगर हम इसी पर ही और सेंटेंस बनाए, I have known her for 6 months. अब यहाँ for क्यों लगा? इसीलिए लगा क्योंकि time duration नहीं है. See, for कब लगता है? इतने समय से time duration. Starting point of time नहीं. बेटा यही याद रखने वाली चीज है, error इसी में ही आता है. जब आपको time duration दी है तो since नहीं for लगेगा. जब starting point of time दिया है तब since लगेगा. And the sentence based on this rule always comes in spotting the error or sentence improvement in the NDA exam. Now, I have known her since January. मैंने वही sentence को आपको दोनों form में बताया है. January मतलब starting point of the action. कब से? January. See, कब से? Since. Since कब से? January. For means कितने time के लिए? For 6 months. This is the difference. Since मतलब, again I'm repeating, since मतलब कब से, for मतलब कितने time के लिए. Again, I have lived here for 10 years. मैं यहाँ 10 साल से रही हूँ. मैंने ये नहीं बताया कौन से साल से. अगर मैं साल बताती तो मुझे क्या यूज करना पड़ता? Since. मैंने यहाँ बताया है इतने 10 years. See, अगर आप पूरा टाइम बता रहे हैं, टाइम ड्यूरेशन बता रहे हैं, तो फॉर. स्टार्टिंग पॉइंट बता रहे हैं तो 10. ही हैज लर्न्ड इंग्लिश फॉर 2 इयर्स. वो 2 सालों से इंग्लिश सीख रही है. ईयर नहीं बताया कब से. फॉर 2 इयर्स ड्यूरेशन बताई है पूरी. जब ड्यूरेशन बताई जाती है तो फॉर लगता है, जब स्टार्टिंग पॉइंट बताया जाता है तो सिंस लगता है. नाउ आई हैव टॉट देम सिंस 2012. मैंने आपको स्टार्टिंग पॉइंट बताया. स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एक्शन यूज होगा सिंस यूज होगा. मैं पिछले 10 सालों से. आई हैव टॉट देम सिंस 2012 मतलब मैं 2012 से पढ़ा रही हूँ. और अगर मैं बोलूंगी आई हैव टॉट देम फॉर 2 इयर्स तो मुझे फॉर लगाना पड़ेगा. मैं पिछले 2 सालों से उनको पढ़ा रही हूँ. तो जब आपने ईयर मेंशन किया है, पर्टिकुलर पूरा नंबर ईयर मेंशन किया है, तो आपको सिंस लगाना है. जब ड्यूरेशन मेंशन की है जरूर लगते हैं टू मेक द एक्शन पॉइंट क्लियर कब से और कितने टाइम से. तो डोंट फॉरगेट दिस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट as per the NDA exam view, as per the grammar view, and this is the base for present perfect continuous tense. Next is present perfect continuous tense. So students, from today I am starting a new segment to every video, that is synonyms and antonyms video. Now those who are in 12th standard preparing for the NDA exam, it will be a revision for them to revise the words with their synonyms and antonyms. And those who have just joined the 11th standard, it will be a starting point how to learn synonyms and antonyms. Now in this video, in this segment, daily I tell you 5 words with their synonyms and with their antonyms and the usage of those words in the sentence. Now this segment always comes in the NDA exam. You will be getting 5 to 10 words in the NDA exam used in some sentence, and you will be asked to find the synonym. And the next segment, you will be asked to find the antonym.
बेटा ये तभी फाइंड कर पाओगे जब उस वर्ड का मीनिंग पता हो, तभी उसका सेम मीनिंग, तभी उसका ऑपोजिट जान पाओगे। तो सिनोनिम मींस सेम मीनिंग, एंटोनिम मींस ऑपोजिट। नाउ वी विल स्टार्ट विद द फर्स्ट वर्ड। फर्स्ट वर्ड इज अ बैग। व्हाट इज द फर्स्ट वर्ड? अ बैग, ए बी ए सी के। अ बैग का मीनिंग होता है चौंका देना, अचंभित, आश्चर्यचकित। नाउ अ बैग का सिनोनिम सेम मीनिंग वाले वर्ड्स होंगे टेकन बाय सरप्राइज। आपको इजी वर्ड नहीं मिलेगा एग्जाम में कि सरप्राइज, आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वर्ड ही मिलेगा, बट यू हैव टू कनेक्ट द मीनिंग। नाउ अ बैग मींस टेकन बाय सरप्राइज। या वन मोर फ्रेज इज देयर, थ्रो ऑफ गार्ड। थ्रो ऑफ गार्ड मींस एकदम चौंका देना, एकदम आश्चर्यचकित हो जाना, अचंभित हो जाना। तो थ्रो ऑफ गार्ड मींस, थ्रो ऑफ गार्ड मींस अ बैग, दैट इज एकदम सरप्राइज। अब इसका ऑपोजिट है रिलैक्स, काम, इजी, चिल। नाउ हाउ टू यूज द सेंटेंस, हाउ टू यूज द वर्ड अ बैग इन द सेंटेंस, आई एम गिविंग यू एन एग्जांपल, पे अटेंशन। ही वाज टेकन अबैक, ही वाज टेकन अबैक बाय द न्यूज ऑफ हिज पेरेंट्स डेथ। वो अपने पेरेंट्स की मौत की खबर सुन के एकदम आश्चर्यचकित हो गया, चौंक गया, अचंभित हो गया। दैट मींस एकदम आश्चर्यचकित हो जाना। फर्स्ट वर्ड अबैक। सेकंड वर्ड इज अबैंडन। अबैंडन मतलब छोड़ देना, त्याग कर देना, चले जाना, दूर चले जाना, सब कुछ छोड़ के या किसी को छोड़ के, समथिंग और समवन। नाउ सिनोनिम, टू लीव समथिंग और समवन, किसी चीज को या किसी इंसान को या सब कुछ छोड़ के चले जाना। अनदर सिनोनिम इज डेजर्ट। नाउ डेजर्ट तीन वर्ड्स में यूज होता है। वन डेजर्ट रेगिस्तान, वन डेजर्ट स्वीट डिश, वन डेजर्ट छोड़ देना। नाउ ऑपोजिट कंटिन्यू, कैरी ऑन, कंटिन्यू चालू रखना, कैरी ऑन रखना। आई एम गिविंग यू द एग्जाम्पल, आई हैव टू अबैंडन माय कार इन द मिड ऑफ द रोड। मुझे अपनी कार को बीच रास्ते में छोड़ के आना पड़ा। आई हैव टू अबैंडन माय कार इन द मिड ऑफ द रोड। मुझे अपनी कार को छोड़ के आना पड़ा। नाउ नेक्स्ट अबैस। अबैस करना किसी को इंसल्ट करना, किसी की बेइज्जती करना, किसी के बारे में गलत बात करना, उसको इंसल्ट करने के लिए। What can be the synonyms? To insult, to disrespect, to dishonor. किसी के मान सम्मान के बारे में गलत बात करना, that is abas. अब इसका opposite, regard, respect, honor. Now I am giving you the word in the sentence, abas. Abasing is immoral. Abasing is immoral. किसी की बेइज्जती करना गलत है। To abase someone is wrong. किसी की disrespect करना गलत है। Now next word is abate. Abate मतलब कम कर देना, reduce कर देना, decrease कर देना, pressure कम हो जाना। Now weaken, decrease the force. This is the meaning or these are the synonyms of the word abate. Now opposite है strengthen, intensify, बढ़ा देना। Abate वीकन कर देना, ऑपोजिट स्ट्रेंथन कर देना। आई एम गिविंग यू द सेंटेंस फॉर दिस वर्ड। हर पेन वॉज अबेटेड व्हेन शी सॉ हर पेरेंट्स। जैसे ही उसने अपने पेरेंट्स को देखा, उसका दर्द कम हो गया। हर पेन वॉज अबेटेड व्हेन शी सॉ हर पेरेंट्स। नाउ लास्ट वर्ड फॉर टुडे, एबहोर। एबहोर मतलब नफरत, किसी को ना पसंद करना, दैट इज हेट्रेड और स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, पसंद ही नहीं करना। ना उसको ऑपोजिट लाइक और एडमायर। लाइक और एडमायर दोनों का मतलब होता है पसंद करना। एबहोर मतलब हेट्रेड या डिसलाइक। नाउ हाउ टू यूज दिस वर्ड एबहोर इन द सेंटेंस, आई एबहोर टू टेल लाइज। मुझे झूठ बोलने से सख्त नफरत है। आई एबहोर टू टेल लाइज। I abhor cheating others. I abhor those person
who cheat others. तो मुझे वो लोग ना पसंद है जो दूसरों के साथ धोखा करते हैं. Now these words just memorize today and daily we will be learning synonyms and antonyms so that your vocabulary can be developed, your vocabulary can be enhanced and use these words in your day-to-day language just to memorize these words, just to develop your vocabulary and this will help you in solving the synonym and antonym segment of NDA exam.